हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यहाँ पे टेक्निकल यूट्यूब पे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक एजस्टी मॉडल लेके आया हूँ। देखो, मॉडल तो चालू है। देखो, चकिया की तरह है। इसकी बेयरिंग ख़राब है। दोस्तों, आइए मैं बताता हूँ इसकी बेयरिंग कैसे चेंज करनी है। तो बेयरिंग चेंज करने से पहले दोस्तों, यदि आपने मेरा चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखो दोस्तों, ठीक है, मैं इसके कवर खोलता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो मैंने कवर अलग और बड़े आराम से खोलना। तो क्या होता है कि पुरानी मोटर हो जाती है तो स्लीपर हार्ड हो जाते हैं, तो बड़े आराम से खोलना है। ठीक है, जैसे मैं खोल रहा हूँ बड़े आराम से देखिए, बता रहा हूँ। ये मत खोलिए, ये देखो मैं दिखा देता हूँ। देखो इसके ये कलर को बेयरिंग प्लेट है, मैं दिखा देता हूँ आपको। देखो बेयरिंग प्लेट है, देखो, और ये मैंने सारी सिलाई निकाल दी। ठीक है दोस्तों, हर एक चीज़ का गौर करना दोस्तों कि जब भी आप बेयरिंग निकालो ना, तो कवर मैंने पहले ही बताया बड़े आराम से निकालना चाहिए। क्या होता है, पुरानी वो रहती है इसकी। ठीक है दोस्तों, उसमें बिल्कुल हल्के से हाथ से छोड़ देना है ताकि नुकसान ना हो। ठीक है, तो दोस्तों ठीक है, ये निकल आएगी। तो मोटर मैंने अलग कर ली, और ये सिलाई अलग हो गई। ये देखो, ये बेयरिंग देखो, ये टूट चुकी है पूरी तरह, यानी दोनों बेयरिंग खराब है। एक नहीं, दोनों ही खराब है। ठीक है, मैं दिखाई रहा हूँ आपको। देखो पूरी हार्ड रखी हुई टूट गई, और एक बेयरिंग इसके अंदर फंसी है, इसको भी निकाल लेते हैं, दोनों निकाल लेते हैं। निकले, देखो आवाज़ कर रही, ये भी बेकार है। और एक बेयरिंग इसके अंदर फंसी हुई है, तो इसके अंदर ठीक है, कूलर वोलर की ऐसी आपका कूलर होगा, इसकी मदद से आप निकाल सकते हो इसको। मैं निकाल के दिखा रहा हूँ। कूलर में दोस्तों छुटके भी निकाल सकते हो, पर कूलर है तो अच्छी बात है। कूलर से निकालने में कोई दिक्कत नहीं होती है, नुकसान नहीं होता। तो मेरे से रोड हो जाती है थोड़ी।
ये तुम देखो दोस्तों, ठीक है, बेरिंग निकल गई और लेके दूसरी बेरिंग, ठीक है। दूसरी का कारो तो चली देखो दूसरी मेरी है, मंचूरा मेरी ये दे, अंकल मेरी ये दे। ठीक है। बोलिए फिर तो ये कैसे तो क्या करते हैं अपन, ये थोड़ी दरार हटा दीजिए ना। देखो, ठीक है, ऐसे करके इसको सिलाई बस बता दो इसमें, पीछे देख लो कौन कौन सी में सिलाई लगी थी। तो इसकी सिलाई लगी है इधर दोनों साइड, ठीक है। बड़े आराम से बैठा लो अपने आराम से दोस्तों। चारों सिलाई के साथ मिनट टाइट कर दो और अभी इसमें चला के दिखाता हूँ जब इसमें जरा भी आवाज़ नहीं है। देखो, ठीक है। रेडी कर रहा हूँ, स्टार्ट कर दो। प्लेट ले लो, देखो, ठीक है।
Drive is ready to go. और ये कवर ले लो, ठीक है। और वहीं से निकालो, यहाँ से तले में देखो। कंडेंसर इसके अंदर रख दो। चूल्हा है, चूल्हा की ओर आप बैठते हैं आराम से। देखो ये चूल्हा है, ठीक है। ये आप देखो, मैं इसको चला के दिखाता हूँ, जरा भी आवाज़ नहीं है। देखो चल रही है, तो कोई आवाज़ नहीं जरा सी। यानी इसमें जो खराबी थी वो क्लियर है। मैं दिखा देता हूँ। सोच रहे हो आप चल नहीं रहा है, मैं दिखा दे रहा हूँ। देखो बगल वाला देखो, चल रहा, कोई आवाज़ नहीं, कोई मूवमेंट नहीं, ठीक है। इससे दोस्तों आशा करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, समझ में भी आई। दोस्तों पसंद आई तो समझ में आई तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करें। आप और नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। गुड बाय।